नमस्कार दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और सर्दियों का मौसम शुरू होते ही हमें छोटी छोटी बीमारियां अपनी चपेट में ले लेती हैं, जैसे कि खांसी, जुखाम, गले में दर्द होना, छाती में दर्द होना। इनमें से ऐसी ही एक बीमारी है मौसमी खांसी। मौसमी खांसी हमें इतना परेशान करती है कि ना तो हम ठीक ढंग से सो पाते हैं, ना खाना खा पाते हैं और ना ही ठीक ढंग से बात कर पाते हैं। कई बार तो खांसी हमें इतना परेशान कर देती है कि इससे हमें उल्टियां तक हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, सेंधा नमक का प्रयोग करके हम मौसमी खांसी से होने वाली परेशानियों से बड़ी आसानी से बच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यह वही नमक है जिसका प्रयोग हम व्रत में करते हैं। इसका हमारे शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है और केवल होता है तो इसके केवल लाभ ही लाभ होते हैं। यह बहुत ही छोटी वीडियो होने वाली है और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें। अगर यह वीडियो आपकी अच्छी लगे तो इसको लाइक करना भी ना भूलें, क्योंकि लाइक करने से मेरा मोटिवेशन अप होता है, जिसके कारण मैं आपके लिए नई नई जानकारी ला पाता हूं। और जो मित्र हमारे YouTube चैनल पर नए हैं वह रेड बटन पर जाकर के हमारा YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी जरूर दबा दें, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड करते समय सबसे पहले आप तक पहुंचे। आइए जानते हैं मौसमी खांसी के लिए सेंधा नमक का किस प्रकार से प्रयोग करें। इसका प्रयोग करना बहुत ही आसान है। 5 से 10 ग्राम सेंधा नमक की डली लेकर के इसको तवे की सहायता से या फिर चिमटे की सहायता से गैस पर तब तक सेकें जब तक यह लाल ना हो जाए, और लाल होते ही चिमटे की सहायता से आधा कप पानी में डुबो दें और डली को चम्मच की सहायता से बाहर निकालकर इस पानी को तुरंत ही पी जाएं। ऐसा आप 3-4 दिन तक लगातार सोते समय करें और नमक की डली को उठा करके रख दें। जब भी आपको इस तरह की परेशानी हो तो इसी नमक की डली का प्रयोग करें। सेंधा नमक बलगमी खांसी, छाती में दर्द, सूखी खांसी में रामबाण औषधि की तरह काम करता है। इसका प्रयोग करने से आपको निश्चित रूप से फायदा होगा। तो मित्रों, आज के लिए केवल इतना ही। मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। घरेलू उपचार आदि की जानकारी के लिए हमारे